नन्ही चिड़िया और सुनहरा दाना। एक हरे भरे जंगल में चिंकी नाम की एक नन्ही चिड़िया रहती थी। वह बहुत चंचल थी और हर चीज़ जल्दी पाने की चाह रखती थी। एक दिन उसे ज़मीन पर एक सुनहरा दाना दिखाई दिया। चिंकी बहुत खुश हुई और सोचने लगी, अगर मैं इसे अभी खा लूँगी तो मेरी भूख तुरंत मिट जाएगी। उसी समय वहाँ पर एक बूढ़ा कछुआ आया और बोला, बेटी थोड़ा धैर्य रखो, अगर इसे सही जगह बोओगी तो यह एक बड़ा पेड़ बनेगा और तुम्हें रोज दाने मिलेंगे। चिंकी ने पहली बार धैर्य रखा। उसने उस दाने को मिट्टी में बो दिया और रोज पानी देने लगी। कुछ दिनों बाद वहाँ एक सुंदर पौधा उग आया और फिर वह फलदार पेड़ बन गया। अब चिंकी को रोज ढेर सारे दाने मिलने लगे। वह खुश होकर बोली, आज समझ आया, धैर्य और समझदारी का फल हमेशा मीठा होता है।